अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैर और आफियत से होंगे और हम हमेशा दुआगो रहते हैं कि आप तमाम दोस्त खैर और आफियत से रहें। आई एम कायरोप्रैक्टर एक्सपर्ट वारिस इकबाल एंड यू आर वाचिंग माई चैनल कायरो एडजस्ट। उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है और हमारी वीडियोस को लाइक किया है। आज की इस वीडियो में हम अपने व्यूवर्स के साथ मोहरों के मुतालिक इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। एक इंसानी जिस्म में कितने मोहरे होते हैं, स्पाइनल टावर किसको कहा जाता है, वर्टिब्रा कॉलम क्या होता है, स्पाइनल नर्व क्या होती हैं, एक इंसानी जिस्म में कितने मोहरे होते हैं और कौन से मोहरे की क्या अहमियत है। तो आज की वीडियो में हम इसके ऊपर डिस्कस करें। एक इंसानी जिस्म में 33 मोहरे होते हैं जिसको सर्वाइकल, थ्योरासिक, लुम्बर, सीक्रम और कॉक्सिस कहा जाता है। Viewers, look at behind the picture. This is called vertebra column, vertebra tower. वर्टिब्रा टावर के अंदर स्पाइनल स्कॉट होता है और स्पाइनल स्कॉट से हर दो मोहरों के दरमियान स्पाइनल नर्व निकलते हैं। तैंतीस मोहरों के इस कॉलम को, जिसे हम वर्टिब्रा कॉलम कहते हैं, इसको हम 5 मुख्तलिफ कैटेगरी के अंदर तकसीम करते हैं, जिसमें सबसे ऊपर सर्वाइकल के अंदर 7 वर्टिब्रा होते हैं। उसके बाद थ्योरासिक के अंदर 12 वर्टिब्रा होते हैं। उसके बाद लुम्बर स्कॉट में 5 मोहरे होते हैं। इसके बाद सैक्रम और कॉक्सिस आ जाता है। इसके अंदर 4 और 5 की जोन से कैटेगरी के साथ इसको तकसीम किया जाता है। इस चार्ट के ज़रिए हम आपको समझाने की ये कोशिश करते हैं कि नॉर्मल स्पाइन और सबलेक्टेटेड स्पाइन के अंदर क्या डिफरेंट होता है। तो चार्ट में आप सबसे ऊपर देखेंगे, सबसे पहले नॉर्मल स्पाइन वर्टिब्रा को देखें और डिस्क देखें, नॉर्मल सिचुएशन में है। सबलेक्टेटेड जिसे कहा जाता है कि मोहरे स्लिप हो गए हैं, तो वर्टिब्रा इस तरह अपनी जगह से डिसलोकेट हो जाता है। डिस्क पीछे नर्व को कंप्रेस कर देती है, जिसकी वजह से किसी पार्टिकल के अंदर शदीद पेन शुरू हो जाता है। तो ये डिफरेंट है दिखाने के लिए कि नॉर्मल स्पाइन कैसे होते हैं और सबलेक्टेटेड यानी कि जो डिस्क स्लिप हो जाती हैं तो उनके अंदर क्या डिफरेंट आ जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को पेन होने लग जाता है। उम्मीद है कि आज की हमारी ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। हो सकता है कि आपके एक शेयर करने से किसी एक पेशेंट को फ़ायदा हो, तो ये सदका जारिया है और सदका जारिया हमेशा चलता रहता है। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए सब्जेक्ट के ऊपर। और अगर आपको हमारी इस वीडियो के मुतालिक कोई सवालात करने हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने सवालात लिख कर भेजें। मैं कोशिश करूंगा कि पहली फुर्सत में आप तमाम दोस्तों के सवालात के जवाब दे सकूं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।